Hello everyone, welcome back after a long time. Yeah, I couldn't connect during these days due to some really serious issues. और क्या issues थे or what actually changed in the life, definitely I would like to share with you people in my further vlogs. So exactly almost 2.5 months we were going out and pre-monsoon आ गया है नॉर्दर्न एरियाज में और हमारे यहाँ पे भी बारिशें शुरू हो गई हैं मोस्टली एट द इवनिंग टाइम। लेकिन आज जब हम निकले थे इट वाज आफ्टरनून, तो उस टाइम भी हमें बारिश एक्चुअली देखने को मिली। एज वी वर ऑन द लॉन्ग ड्राइव तो कहीं पे ऐसा था कि बारिश थी और कुछ एक एरिया के बाद वो नहीं रहती थी। And look at the goats over there. That was evening time and they were returning to their places. और जो मोस्ट ऑफ द विलेजर्स इनका यही इवनिंग रूटीन होता है, अपने पेट्स को बाहर ले जाना इवनिंग टाइम में एंड ग्रेजिंग के लिए ऑफ कोर्स, एंड देन दे यूज टू जस्ट काउंट देम बैक और टाइमली दे हैव टू रीच एट देयर हाउस ऑल्सो। क्योंकि जब जंगल आप देख सकते हैं चारों तरफ और यहाँ अंधेरा हो जाना मीन्स इट्स डेंजरस फॉर द पेट्स ऑल्सो एंड फॉर देमसेल्फ। And here our task had been started and you can see the way it was full of dry leaves और इन dry leaves पे चलना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट था। और इसके अलावा कहीं पे यहाँ पे कई जगह पे गड्ढे थे and those were full of water, so that's why deliberately actually we parked our car another side or it is not possible actually to cover this area with any of the vehicle। तो कुछ एरिया तो आपको पैदल कवर करना ही पड़ता है इफ़ यू वांट टू रीच एक्चुअली वेयर एवर वी वांटेड टू गो। एक्चुअली हम गए थे एक माड़ी है वहाँ पे जस्ट दर्शन के लिए आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एक्चुअली दैट वाज ओपन, सो जस्ट वी वेंट देयर एंड यस यू हैड टू कवर सम ऑफ द एरिया ऑन फुट, सो वी वर कवरिंग ऑल्सो। एंड यू कैन सी सामने से रोड दिख रहा है और उसी रोड पे गाड़ी, and in the way back only these small clearings were there, so we spent some time there also। actually मेरी आदत है, आई एम हैबिचुअल ऑफ दैट थिंग कि अगर मुझे कहीं पे भी किसी भी सफ़र में कुछ अच्छी सी जगह दिखती है तो मैं कुछ टाइम स्पेंड करने के लिए उतरती ज़रूर हूँ। आई वुड लव टू बी इन द लैप ऑफ नेचर। और ये जो आप देखेंगे यहाँ पे, आई डोंट नो यू आर एबल टू सी दैट और नॉट, पर ये छोटे छोटे से एक्चुअली बर्ड्स हैं वहाँ पे एंड यू वोंट बिलीव कि इनकी आवाज़ इतनी क्लियर थी उस टाइम वहाँ पे, दैट वाज टोटली विजिबल और कोई दूर दूर तक कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। एंड यू कैन सी द वेदर ओवर देयर, आसमान में बादल थे एंड दैट ग्रीन वेजिटेशन दैट अट्रैक्ट्स ऑलवेज। एंड इसके अलावा यहाँ पे घर जो हैं दूर दूर हैं तो यू कांट सी द एक्चुअली रिहैबिटेंट्स देयर। एंड यस मौसम अच्छा था एक्चुअली, आई गॉट रिलैक्स आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एज आई केम आउट। एंड या दिस क्लिपिंग इज़ ऑफ नेक्स्ट डे। ये सेम शिव मंदिर है विच आई हैव शोन यू इन माई प्रीवियस व्लॉग्स ऑल्सो। सो एक्चुअली वी जस्ट वेंट आउट, तो हम यहाँ भी आए थे ऑल्दो यहाँ पे कोई होता नहीं है उतना, तो दैट वाज ओपन। So now slowly and gradually life is coming back on the track and दुनिया वापस से खुलने लगी है, but still the battle is on। we can't say कि सब कुछ ठीक हो गया है या कोविड चला गया है दुनिया से। we had to take precaution and we have to even एक दूसरे का ख्याल रखना होगा, अपना भी ख्याल रखना होगा, ताकि जो एक्चुअली टाइम हमने देख लिया है जिसमें हमने अपने अपने भी खोए हैं और बहुत सी अच्छी मोमेंट्स जो हैं वो इंतज़ार में रह गई, नहीं जी पाए हम अपनी लाइफ उस तरह से। सो वो सब वापस ना आए इसके लिए जो है अब हमें अपनी लाइफ को एक प्रिंसिपल के साथ, एक डिस्टेंसिंग के साथ और प्रॉपर एक दूसरे की गुडविल के साथ जो है जीना होगा। Definitely, if everything will be fine, so I'll be back again with another vlog. I hope you liked it. If you like it, so please share and subscribe my channel.